हेलो गाइस, वेलकम बैक टू अवर न्यू व्लॉग। तो गाइस काफ़ी दिनों के बाद आज का व्लॉग कुछ यूनिक आपका होने वाला है, क्योंकि आपको तो पता है कि ठंड का मौसम जो शुरू हो गया है और ठंड के मौसम में जो विलेज का नेचर है कितना सारा ब्यूटीफुल होता है। तो आज की इस व्लॉग में मैं आपको दिखाने वाला हूँ हमारे यहाँ का मोस्ट ब्यूटीफुल नेचर व्यू। चले भी नहीं किसी देर के व्लॉग को स्टार्ट करते हैं। तो गैस फाइनल हमारा आज का नेचर व्लॉग कंप्लीट हो गया है। तो आई होप आज का व्लॉग आपको पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो लाइक जरूर करना, चैनल पर है तो सब्सक्राइब भी कर देना। तो मिलते हैं किसी और इंटरेस्टिंग व्लॉग के साथ, तब तक के लिए आप सबको बाय बाय।